हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल माउंट किड्स लर्निंग हर्ट। तो आज मैं इस वीडियो में बच्चों के लिए लेके आई हूँ वोवल साउंड ऑफ ई। वोवल जो ई है उसकी साउंड लेके आई हूँ बच्चों के लिए। इससे हम 3 लेटर वर्ड किस तरह से बनाएंगे वो मैं बताऊंगी। बच्चों को हम किस तरह से ये सिखाएंगे वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो जो ई है, ई की फोनिक साउंड होती है, ई जो ये है ई, इसकी फोनिक साउंड होती है ए। इससे अब हम 3 लेटर वर्ड बनाएंगे। पहले 2 लेटर वर्ड देख लेते हैं। इससे 2 लेटर वर्ड बनेंगे एड, ईडी, एड। एड नहीं बोलेंगे इसको हम, एड। ईजी, एग, ई एन, एग, ई एन, एन, ई डबल एल, एल, ई टी, एट, ई एस टी, एस्ट। अब इससे हम 3 लेटर वर्ड बनाते हैं। देखिए बच्चों को हम किस तरह से रीड करना और लिखना और पढ़ना सिखाएंगे। देखिए एट से 3 लेटर वर्ड बनेगा बेड, बी ई डी, बेड। आर ई डी, रेड, डब्ल्यू ई डी, वेड, टी ई डी, टेट। ई जी से एग से बनेगा, एग से बी ई जी, बैग, एल ई जी, लेग, पी ई जी, पैग, एम ई जी, मैग, ई एन, एन से डी ई एन, डैन, एम ई एन, मैन, टी ई एन, टेन, पी ई एन, पेन, एच ई एन, हैन। नेक्स्ट है ई डबल एल, एल से डब्ल्यू ई डबल एल, वेल, बी ई डबल एल, बेल, एफ ई डबल एल, फेल, एस एच ई डबल एल, शेल। ई टी से देखिए एट से पी ई टी, पैट। पैट नहीं बोलना इसको, पैट इस तरह से बोलना है। जो ए की साउंड है वो थोड़ी लंबी नहीं लेके जानी, शॉर्ट ही रखनी है, पैट। जी ई टी, जेट, एम ई टी, मैट, डब्ल्यू ई टी, वेट। नेक्स्ट है ई एस टी, एस से देखते हैं एन ई एस टी, नेस्ट, आर ई एस टी, रेस्ट, वी ई एस टी, वेस्ट, एफ ई एस टी, फेस्ट। तो इस तरह से ये हम बच्चों को साउंड ऑफ ई करवाएंगे। वोवल की जो साउंड है, साउंड ऑफ ई है जो, वो करवाएंगे बच्चों को। ओके, थैंक यू।